जब मैं आपके सामने बिल्ली का नाम लेता हूँ तो फिर आपके दिमाग में 2 आँखों वाली, 4 पैर वाली और 2 बड़े कान वाली एक जानवर का नाम आता होगा। वही आता है ना? ये क्या बकत अगर हम साइंस की माने तो फिर साइंस का कहना है कि बिल्ली जो आवाज़ निकालती है एक्चुअली हमारे बोन्स और मसल्स को रिकवर करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। इसलिए जब भी आपकी कोई फील्डिंग सेट कर दे और आपकी हड्डी पसली टूट जाए तो बिल्ली भाई एमबीबीएस को अपने पास ज़रूर रख लेना। और ये फैक्ट पसंद आया तो यार लाइक तो कर ही दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो, कमेंट में म्याओ लिख दो ताकि मुझे पता चल जाए वीडियो एंड तक देखी है। जय हिंद जय भारत।